पेश खिदमत है आलमी अदब के तराजिम क्लर्क की मौत। इसे लिखा है एंटोन शेखोफ ने और इसका तर्जुमा किया है मोहम्मद मेहदी ने। मैं हूं आपके साथ फैसल सईद सरगाम। वो रात बहुत अच्छी थी जब बहुत अच्छा क्लर्क इवान दिमित्रिच चिरियाकोव थिएटर की दूसरी कतार में बैठा दूरबीन की मदद से ले क्लॉश दे कार्निवल से लुत्फ अंदोज हो रहा था। वो स्टेज की तरफ देख रहा था और अपने आप को इंतहाई खुशनसीब इंसान समझ रहा था कि दफातन लफ्ज दफातन बहुत पिटा हुआ है, लेकिन मुसन्निफ इससे भाग कैसे सकते हैं जबकि खुद जिंदगी में हैरत अंगेज बातों की कमी नहीं है। तो दफातन उसका चेहरा मुतगय्यर हुआ, दीदे ऊपर की तरफ चढ़ गए, सांस रुक गया। वो दूरबीन से मुंह हटाकर अपनी निशिस्त पर दोहरा हो गया और आँख छी यानी उसे छींक आई। अब ये तो जाहिर है कि हर शख्स को हक है कि जहां भी चाहे छींके। किसान, पुलिस, इंस्पेक्टर, यहां तक के बड़े बड़े सरकारी अफसर भी छींकते हैं। हर शख्स छींकता है, हर शख्स। चिरियाकोव को जरा भी घबराहट ना हुई। उसने जेब से रुमाल निकालकर नाक पोंछी और अच्छे तरबियत याफ्ता इंसान की तरह अपने चारों तरफ मुड़कर देखा कि मेरी छींक किसी के लिए खलल अंदाज तो नहीं हुई। और तब तो उसे वाकई उलझन महसूस हुई, क्योंकि उसने देखा कि पहली कतार में बिल्कुल उसके सामने बैठा एक मुख्तसर सा बूढ़ा शख्स बड़ी एहतियात से अपने गंजे सर और गर्दन को अपने दस्ताने से साफ कर रहा है और साथ ही साथ कुछ बड़बड़ाता जा रहा है। चिरियाकोव ने पहचान लिया कि ये बूढ़ा शख्स वजारत रसलो रसाइल का सिविल जर्नल ब्रिजोल्फ है। उस पर छींक दिया। चिरियाकोव ने सोचा, ये दुरुस्त कि ये मेरा अफसर नहीं, लेकिन फिर भी बुरा लगता है, मुझे माफी मांग लेनी चाहिए। चिरियाकोव कुछ खांस कर आगे की तरफ झुका और जनरल के कान में उसने चुपके से कहा, जनाब आली, माफ कीजिएगा, मुझे छींक आ गई। मेरा हरगिज मकसद नहीं था। कोई बात नहीं, मुझे माफ कर दीजिए, मैं ये पहले से समझी बूझी चीज नहीं थी। मेहरबानी करके आप खामोश हो जाएं तो अच्छा है, मुझे सुनने दीजिए। चिरियाकोव कुछ बौखला गया, निदामत आमेज अंदाज में मुस्कुराया और स्टेज की तरफ तवज्जो मरकूज करने की कोशिश करने लगा। वो एक्टरों को देखता रहा, लेकिन अपने आप को खुशनसीब इंसान महसूस न कर सकता था। परेशानी उसे खाए जा रही थी। इंटरवल में वो ब्रिजोल्फ के नजदीक पहुंचा। कुछ देर तक हिचकिचाता रहा और आखिर झिझक पर काबू पाकर जेरे लब बोला, जनाब अली, मैंने आप पर छींक दिया, माफ कीजिए। आप जानते हैं मेरा मतलब ये नहीं था। अच्छा, मैं तो उसे भूल भी गया था, उसे दोहराना जरूरी है क्या? जनरल बोला। इसका निचला होठ बेसब्री से फड़क रहा था। कहता है मैं भूल भी गया था, लेकिन उसकी नजरों का अंदाज मुझे पसंद नहीं। जनरल की तरफ गैर मुतमईन अंदाज में देखते हुए चिरियाकोव ने सोचा, मुझसे बात करना नहीं चाहता, इसे ही समझाना चाहिए कि मेरा मंशा नहीं था। ये तो फितरत का कानून है, वरना वो समझेगा कि मैं उस पर थूकना चाहता था। अगर अभी ऐसा नहीं भी सोचा तो बाद में सोच सकता है। घर पहुंचकर चिरियाकोव ने अपनी बीवी से अपनी गैर शरीफाना हरकत का जिक्र किया। उसे ऐसा महसूस हुआ कि उसकी बीवी ने पूरे किस्से को कोई खास अहमियत नहीं दी। ये सही है कि थोड़ी देर के लिए वो चौंक गई थी, लेकिन जब मालूम हुआ कि ब्रिजोल्फ हमारा अफसर नहीं है तो उसे इत्मीनान हो गया। लेकिन फिर भी मेरा ख्याल है कि तुम जाकर माफी मांग लो, वो बोली, वरना वो समझेगा कि तुम्हें किसी महफिल में बैठने का सलीका नहीं है। यही तो बात है। मैंने माजरत करने की कोशिश की, लेकिन उसका रवैया अजीब था। एक बात भी अक्ल की नहीं की। इसके अलावा बात करने का वक्त भी नहीं था। दूसरे दिन चिरियाकोव ने अपनी नई वर्दी पहनी, बाल कटवाए और ब्रिजोल्फ के पास उस वाक़े को समझाने के लिए चल दिया। जनरल का मुलाकातियों का कमरा दरखास्त गुजारों से भरा हुआ था। खुद जनरल वहीं मौजूद था और दरखास्तें ले रहा था। चंद लोगों से मुलाकात के बाद जनरल ने चिरियाकोव के चेहरे पर नजर डाली। हुजूर को याद होगा कि कल रात अर्केदिया में क्लर्क ने कहना शुरू किया, मैंने
چھینک دیا اور ایسا ہوا کہ میری درخواست ہے۔ ہشت، یہ کیا بکواس ہے؟ جنرل بولا۔ تمہیں کیا چاہیے؟ اس نے دوسرے شخص سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ میری بات بھی نہیں سنے گا؟ چریاکوف نے سوچا اور اس کا رنگ زرد پڑ گیا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ غصے میں ہے۔ ایسے وقت تو میں چھوڑ نہیں سکتا، اسے سمجھانا ہی پڑے گا۔ آخری درخواست لینے کے بعد جب جنرل اپنے نجی کمرے میں جانے کے لیے مڑا تو چریاکوف بدبداتا اس کے پیچھے چلا۔ معاف کیجیے حضور، انتہائی شرمندگی کے احساس کی وجہ سے مجھے حضور کو تکلیف دینے کی ہمت پڑ رہی ہے۔ جنرل نے اس طرح دیکھا کہ بس اب چیخنے والا ہے اور اسے چلے جانے کا اشارہ کیا۔ آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں جناب، وہ بولا اور دھڑ سے دروازہ بند کر دیا۔ مذاق؟ چریاکوف نے سوچا، اس میں مذاق کی تو کوئی بات مجھے نظر نہیں آتی۔ اس کی عقل میں نہیں سماتی اور جنرل بنا ہے۔ اچھی بات ہے، اب میں ان حضرت کو اپنی معذرت سے پریشان نہ کروں گا۔ ایسی تیسی میں جائے اپنی، اب دوبارہ نہیں جاؤں گا، صرف خط لکھ دوں گا، بس اب بالکل نہیں جاؤں گا۔ گھر جاتے ہوئے چریاکوف یہی کچھ سوچتا رہا، لیکن اس نے خط نہیں لکھا۔ بہت سوچا لیکن سمجھ میں نہ آیا کہ لکھے کیا، اس لیے دوسرے دن اسے پھر جنرل کے یہاں جانا پڑا تاکہ معاملہ رفع دفع ہو جائے۔ کل میں نے حضور کو زحمت دینے کی جرت کی تھی۔ جنرل نے اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا کہ اس نے کہا، اس لیے نہیں کہ میں آپ کا مذاق اڑانا چاہتا تھا جیسا کہ حضور نے فرمایا تھا، میں تو معذرت کرنے کے لیے آیا تھا کہ میں نے چیخ کر آپ کو تکلیف پہنچائی، اور جہاں تک آپ کا مذاق اڑانے کا سوال ہے تو ایسی بات تو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ میری ہمت کیسے پڑ سکتی ہے؟ اگر ہم نے لوگوں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا تو پھر کوئی عزت ہی باقی نہ رہ جائے گی، اپنے سے بڑوں کی عزت ہی نہ رہ جائے گی۔ نکل جاؤ یہاں سے، جنرل چیخا۔ غصے کی وجہ سے وہ کانپ رہا تھا اور نیلا پڑ گیا تھا۔ جی کیا؟ چریاکوف جو خوف سے سہم گیا تھا ہکلانے لگا۔ نکل جاؤ، جنرل نے پاؤں پٹکتے ہوئے دہرایا۔ چریاکوف کو ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے اندر کوئی چیز ٹوٹ گئی ہو۔ وہ دروازے کی طرف مڑا تو اسے نہ کچھ سنائی دے رہا تھا نہ کچھ نظر آ رہا تھا۔ سڑک پر پہنچا اور چلتا گیا، لڑکھڑاتا ہوا بالکل بے حس ہو گیا۔ اپنے گھر پہنچا اور اپنی سرکاری وردی پہنے جس حلیے میں تھا اسی میں صوفے پر لیٹ گیا اور مر گیا۔